नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं लिवोफ्लॉक्स 500 mg टैबलेट के बारे में। ये लिवोफ्लॉक्स 500 mg टैबलेट क्या है, कब और क्यों लिया जाता है, इसका डोज क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है, सारा चीज़ बताएंगे। तब तक मेरे चैनल पर बने रहें। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों, हम लोग बताने जा रहे थे लिवोफ्लॉक्स 500 mg टैबलेट के बारे में। यह एक एंटीबायोटिक दवा है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दिया जाता है। इसका उपयोग निमोनिया, खांसी, कान के इन्फेक्शन, नाक के इन्फेक्शन, मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन, SSTI, स्किन सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन में दिया जाता है। इसका डोज है दोस्तों, दिन में एक बार लिया जाता है। और बात करते हैं दोस्तों इसका साइड इफेक्ट के बारे में। नौसिया रह सकता है, इचिंग रह सकता है, सिर दर्द रह सकता है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।